हे गाइस, वेलकम टू अनदर बोर्डिंग डे ऑफ माय हॉस्टल। आज मैं खाने में बना रही अंडा गोभी आलू की सब्जी और कल रात का रोटी तो था। आजकल टाइम कैसे गुजर रही है मुझे पता ही नहीं चल रही। शाम हो गई, अभी तक मैंने कपड़े नहीं धोई। शाम हो गई और मुझे फिर से भूख लगी तो मैं अपने लिए मैगी बनाई। चलिए टेस्ट करते हैं मैगी को। ऊपर से थोड़ा टोमेटो केचप डाल के मैगी को टेस्ट किया और टेस्ट मुझे कुछ ज्यादा अच्छा नहीं लगा तो मैं उसके ऊपर नींबू निचोड़ दी, नमक डाल दिया और मैं मल्टी कुकर के अंदर ही खाऊंगी इसको। कौन बर्तन धोने का झमेला करेगा, है ना। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा प्याज भी डाल दिया। आई थिंक मेरी रूममेट आज भी बाहर नहीं जाएगी, मतलब आज भी वीडियो में मैं वॉइस ओवर नहीं कर पाऊंगी। अपने लाइफ में प्रॉब्लम्स और कचरे की कोई कमी नहीं है। अब प्रॉब्लम्स को तो मैं खुद से नहीं फेंक सकती ना, तो कचरे को ही फेंक दिया। कचरे फेंक के वापस आई तो देखी रूम एकदम खाली है। मेरी रूममेट इवनिंग वॉक पे गई है। बहुत सारे वीडियोस पे वॉइस ओवर बाकी है, जल्दी से कर लेती हूँ।